Welcome to another video of Open Concept. आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्नोरिंग जैसी सिंपल चीज़ जिसको आप अक्सर इग्नोर कर देते हैं वो आपकी लाइफ में कितनी इंपॉर्टेंट हो सकती है। पूरी लाइफ उसको झेलते रहते हैं, अक्सर लोगों में घर में झगड़े तक हो जाते हैं और लोगों की नींद पूरी नहीं हो पाती है, लोग अपने दिन में काम पे कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, हमेशा थकान होने लगती है और हम हमेशा सोचते रहते हैं कि ऐसा क्यों होता है। बट आप ये भूल जाते हैं कि स्नोरिंग जैसी सिंपल चीज़ से और भी रिलेटेड कई बीमारियां आपको हो सकती हैं और स्नोरिंग जो तकलीफ़ है, घुर्राटे लेना जो तकलीफ़ है, वो आपके बाकी हेल्थ इश्यूज़ को भी इंडिकेट करने वाली एक चीज़ हो सकती है। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि स्नोरिंग को आप घर पे रहते हुए कैसे टैकल कर सकते हैं, कैसे चेंजेस आप अपने लाइफ में कर सकते हैं जिससे कि स्नोरिंग कम हो जाए। उसको ठीक करने के लिए और कौन से ऑप्शन हैं, जैसे कि कुछ सर्जरीज होती हैं वो कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ मेडिकल अप्लायंसेस या कोई डिवाइसेस जो मार्केट में मिलती हैं उसके बारे में थोड़ी बात करेंगे। और मैं आपको ये रियलाइज़ कराना चाहूँगा कि स्नोरिंग जैसी छोटी चीज़ को आपको इम्पोर्टेंस देनी चाहिए, इग्नोर नहीं करना चाहिए। स्नोरिंग होने के कई कारण हो सकते हैं। वो बेसिकली इसलिए होती है कि जब आपका जो सांस लेने का जो पैसेज है जिससे कि हवा अंदर जाती है, जब आप सो रहे होते हैं, सोने के टाइम पे अगर वो जगह नैरो हो जाए किसी कारण से, तो जो आने या जाने वाली हवा है वो वहाँ से रगड़ते हुए जाती है, जिसके कारण की स्नोरिंग जैसी आवाज़ आती है वाइब्रेशंस के थ्रू। जो हवा के पैसेजेस हैं वो नैरो हो जाते हैं। बट ये नैरो क्यों होते हैं? स्नोरिंग जिसके की कारण होती है वो नैरो इसलिए हो सकते हैं, उसके कई सारे कारण हैं। जैसे कि अगर एक तो आपका वज़न ज़्यादा है, जो कि बहुत कॉमन है आजकल, धीरे धीरे इंडिया में वज़न बढ़ने या मोटापे की प्रॉब्लम जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और उसी तरीके से स्नोरिंग भी बढ़ती जा रही है। और कौन से कारण हैं? और जो है कुछ लाइफस्टाइल और डिसीज़ेज़ हैं, जैसे अल्कोहल कंजम्पशन जस्ट बिफोर स्लीपिंग, अगर आप सोने के पहले अल्कोहल लेते हैं, अगर आप स्मोकिंग जो है वो रेगुलरली करते हैं, उसके कारण आपको स्नोरिंग हो सकती है। उसके अलावा एज के साथ जनरली जो टिश्यूज़ हैं उनकी जो फर्मनेस है या जो इलास्टिसिटी है वो जो है वो कंसिस्टेंसी जो है वो कम हो जाती है। तो जो टिश्यूज होते हैं वो सॉफ्ट हो जाते हैं, इसके कारण एज बढ़ते हुए स्नोरिंग होने के चांसेस रहते हैं। अगर आप कोई ऐसी सोने की, नींद की कोई दवा लेते हैं, आप कोई मसल रिलैक्सेंट दवाई लेके सोते हैं किसी कारण से, तो दैट कैन ऑल्सो बी वन ऑफ द रीजंस ऑफ स्नोरिंग। एलर्जी है, कोल्ड है, इन सब के कारण भी स्नोरिंग हो सकती है। तो ये तो बात हो गई कि स्नोरिंग क्यों होती है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप ऐसे घर में कौन सी रेमेडीज़ कर सकते हैं जिसकी वजह से कि आपकी स्नोरिंग कम हो जाए। सबसे इजी जो करने की चीज़ है, जो कि इफ़ेक्टिव है, जो कि पेशेंट्स को बताई गई है, मैंने भी देखी है, कि आप अपनी सोने की पोजीशन चेंज कर सकते हैं। नॉर्मली अगर आप अपने बैक पे लेटेंगे तो स्नोरिंग होने के चांसेस ज़्यादा हैं। अगर आप अपने साइड पे लेटते हैं तो स्नोरिंग जो है वो काफ़ी हद तक कम हो सकती है। अगर आप कुछ एक्स्ट्रा पिलो ले लें या अपने बेड को एक एंगल पे ऊपर कर दे अराउंड 30 डिग्रीज या 45 डिग्रीज, तो स्नोरिंग जो है उसके कारण भी कम हो सकती है। अल्कोहल अगर पीने के शौकीन है तो आप एटलीस्ट सोने के कुछ देर पहले तक नहीं पिए, मतलब सोने के इमीडिएटली पहले आप अल्कोहल कंजम्पशन जो है वो रोक सकते हैं। स्मोकिंग अगेन आप डिक्रीज़ कर सकते हैं, जिसके की कारण स्नोरिंग जो है वो कम हो जाएगी। नींद नहीं आने के लिए अगर आप कोई दवा लेते हैं तो आप वो दवा जो है वो लेना अवॉइड कर सकते हैं। आप अपने डॉक्टर को बोल सकते हैं आपको कोई ऑल्टरनेटिव तरीका बताने के लिए। आपको लाइफस्टाइल चेंजेस करने पड़ेंगे, जैसे कि मोटापा जो है वो वन ऑफ द मेजर कॉजेज ऑफ स्नोरिंग है और उसके कारण स्नोरिंग से होने वाली जो और तकलीफ़ें हैं वो भी मोटापे से रिलेटेड है। तो आपका वेट कम करना जो है वो काफ़ी हद तक आपकी स्नोरिंग की तकलीफ़ को कम कर सकता है एंड ओवरऑल आपकी हेल्थ जो है उसको बहुत हद तक बढ़ा सकता है। कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर मास्क या डिवाइसेस आती हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। डिवाइसेस के साथ में जनरली जो पेशेंट्स ने बताया, जैसा मैंने भी देखा है कि कोई भी डिवाइस लगा के आपको पेशेंट जनरली ठीक से सो नहीं पाते, भले उनकी स्नोरिंग कम हो जाए, बट उस डिवाइस लगा के सोना इज़ लेस कंफर्टेबल एज़ कम्पेयर टू बिना डिवाइस के सोना। इसलिए मैंने आपको पहले लाइफस्टाइल चेंजेस और पोजिशनल चेंजेस बताए
जिससे कि आप एक नॉर्मल तरीके से सो पाएँ। डिवाइसेस की बात जहाँ तक आती है, CPAP या कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर मास्क जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। मार्केट में कुछ स्ट्रिप्स मिलती हैं, नेसल डायलेटर होते हैं या नेसल स्ट्रिप्स होती हैं जो कि आप इजीली ऑर्डर कर सकते हैं। तो उनसे भी स्नोरिंग किसी हद तक रुक जाती है, बट देन अगेन सबको वो कंफर्टेबल नहीं लगता है। इसके अलावा कुछ सर्जरीज़ जो हैं वो मैं आपको उनके बारे में बताना चाहूँगा। अब सर्जरीज़ जो है वो उन्हीं पेशेंट्स के लिए रेकमेंडेड है जिनको की स्नोरिंग इस हद तक है कि उनको डेली लाइफ में प्रॉब्लम हो रही है। जैसे कि अगर आपके घर में कोई एक पार्टनर स्नोरिंग इतना कर रहा है कि आपको अलग अलग कमरे में सोना पड़ रहा है, आपके रोज़ झगड़े हो रहे हैं, आपकी रिलेशनशिप इफेक्ट हो रही है, अगर आपकी स्नोरिंग इतनी है कि आप सुबह उठ के फ्रेश नहीं रहते हैं, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते हैं, सर दर्द होता है, थके रहते हैं, अपने काम में पीछे पड़ रहे हैं, या कोई आप चलते ड्राइव करते हुए सो जाते हैं, आप कभी कोई हैवी मशीनरी ऑपरेट करते हुए अगर सो जाते हैं, अगर आपकी स्नोरिंग इस हद तक है तो ही मैं रिकमेंड करूँगा कि आप किसी ऑपरेशन की तरफ जाने की कोशिश करें। अगर आपका स्नोरिंग मोटापे की वजह से है तो बेरियाट्रिक सर्जरी जो है वो एक ब्रांच है जहाँ पे कि आप ऐसी ऑपरेशंस किए जाते हैं जिसके कि आपका वज़न जो है वो जल्दी कम हो जाए। तो एक बार आपका वज़न अगर जल्दी कम होने लगता है तो आपकी स्नोरिंग जो है वो काफ़ी हद तक रुक जाती है। तो दैट इज़ वन ऑफ द सर्जिकल ऑप्शंस। अगर आपका वेट ज़्यादा नहीं है, आपकी स्नोरिंग का कारण ये है कि जो आपके एयरवे के टिश्यूज़ हैं वो सॉफ्ट हैं या वो फ्लॉपी हो गए हैं, देयर आर अदर सर्जरीज विच टाइटन द टिश्यूज़ ऑफ योर एयरवे और दे रिमूव द एक्स्ट्रा फ्लॉपी पार्ट ऑफ योर एयरवे which can reduce snoring to a certain extent, जिससे कि जो स्नोरिंग है वो कम हो जाती है। उसके अलावा ऐसे भी कुछ इम्प्लांट्स आते हैं जो कि आपके मुंह के अंदर या पैलेट जो कि मुंह की छत होती है वहाँ पे आप कुछ इम्प्लांट्स लगवा सकते हैं। अगेन ये आपके डॉक्टर आपको बताएंगे, जो ENT स्पेशलिस्ट होते हैं उनके पास आपको जाना होगा, वो आपको रेकमेंड करेंगे कि कौन से ऐसे डिवाइसेस आते हैं जो कि आप इम्प्लांट करवा सकते हैं जिसके की कारण स्नोरिंग बंद हो। तो ये था एक शॉर्ट वीडियो आपकी स्नोरिंग की परेशानी को दूर करने के लिए, एंड आई होप कि मैं काफ़ी हद तक आपको इन्फॉर्मेशन पहुंचा पाया हूँ। इफ़ यू फाइंड दिस वीडियो यूज़फुल, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और अगर आपको यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब टू द चैनल। लिव हेल्दी, लिव स्मार्ट।